शुक्रिया भाई। तो शुरुआत करते हैं। मोहब्बत का शायर हूँ पहली बात कहता हूँ। उसने ईदी मांगनी है तुम हक महर पे अड़े रहना, उसने ईदी मांगनी है तुम हक महर पे अड़े रहना, उसने दामन छुड़ाना है तुम धड़कन में बसे रहना। आज पांच वक्त के नमाजी भी मेरे हक में दुआ पढ़ते हैं, आज पांच वक्त के नमाजी भी मेरे हक में दुआ पढ़ते हैं, खुदा भी साथ है मेरे नहीं मुमकिन तेरा अड़े रहना, नहीं मुमकिन तेरा अड़े रहना। मैंने कहा था मोहब्बत मेरा काम है, मैंने कहा था मोहब्बत मेरा काम है, तुम बस जैसे साथ हो वैसे ही बनी रहना, तुम बस जैसे साथ हो वैसे ही बनी रहना। वो खुश थी मुझे समझकर ना समझ, वो खुश थी मुझे समझकर ना समझ, मेरी खुशी उसकी खुशी में ना समझ ही बने रहना, मेरी खुशी उसकी खुशी में ना समझ ही बने रहना। और आखिरी शेर इस गज़ल का, के मोहब्बत थी तो जिंदा क्यों हूँ तेरे जाने के बाद, मोहब्बत थी तो जिंदा क्यों हूँ तेरे जाने के बाद, जब तक माँ है मेरा काम है मेरा फर्ज है उसके लिए बने रहना। एक और भाई लिखी थी अभी हाल फिलहाल में, सुनाता हूँ मैं। तो ना भी उसकी, ना भी उसकी, राज भी उसके नाराजगी भी उसी की है, ना भी उसकी राज भी उसके नाराजगी भी उसी की है, जिंदगी से परेशान हम क्या करें ये जां भी उसी की है। लिखते हैं सुनाते हैं हम किस्से वही गिने चुने, लिखते हैं सुनाते हैं हम किस्से वही गिने चुने, घूमा सारा जहां हमें दास्ताने याद उसी की हैं, घूमा सारा जहां हमें दास्ताने याद उसी की है। बहुत है लड़कियां जिंदगी में मगर जिंदगी में नहीं, बहुत है लड़कियां जिंदगी में मगर जिंदगी में नहीं, जिसने लौटना नहीं हमें उम्मीद आज भी उसी की है। सुना है, सुना है रईस हो औरत को पैसों से खरीदोगे, सुना है रईस हो औरत को पैसों से खरीदोगे, जो तुम जमी पर आए हो मेहरबानी उसी की है, जो तुम जमी पर आए हो मेहरबानी उसी की है। और आखिरी शेर इस गजल का, के दश्त भी उसके दरिया भी उसके ये शहर ये गांव ये मुल्क उसी का, दश्त भी उसके दरिया भी उसके ये शहर ये गांव ये मुल्क उसी का, तेरी दुनिया से निकाले हम जन्नत पहुंचे जन्नत भी उसी की है। शुक्रिया। एक और भाई सुनाता हूँ, एक मतलब चार शेर हैं इसमें, कि कुछ यूं था कि शेर बने फिरते थे हम जंगल में, कुछ यूं था कि शेर बने फिरते थे हम जंगल में, फिर यूं हुआ एक बिल्लौरी आंखों वाली ने हम पे हुकूमत की। कुछ यूं था कि शेर बने फिरते थे हम जंगल में, फिर यूं हुआ एक बिल्लौरी आंखों वाली ने हम पे हुकूमत की, फिर यूं हुआ कि डूब गया मैं उस समंदर में, फिर यूं हुआ कि डूब गया मैं उस समंदर में, फिर इल्म हुआ उसमें और भी कश्तियां डूबी थी, फिर यूं हुआ कि सुकून की तलाश में हमने मुल्क छोड़ा, फिर यूं हुआ कि सुकून की तलाश में हमने मुल्क छोड़ा, फिर यूं हुआ कि इत्मीनान से हमने बेसुकूनी की, यूं समझो कि बस देरी थी उसके छत पर आने की, यूं समझो कि बस देरी थी उसके छत पर आने की, फिर यूं हुआ कि मेरे कबूतर ने गजलों की बारिश की। और इस गजल का आखिरी शेर है कि फिर यूं हुआ कि उसने बंदूक उठाई और हम निशाने पर, फिर यूं हुआ कि उसने बंदूक उठाई और हम निशाने पर, फिर यूं हुआ हमने आखिरी दम तक उसकी हिफाजत की।